Good morning, class 5th. How are you all? Hope you all are doing great and taking care of yourself and your family and not going out and staying indoors as much as possible. So this is your English book, and there will be stories and poems in this book like last year. And like previous year only, there will be no grammar book for you, because I'll be giving you notes and worksheets for grammar. But you need to maintain a separate notebook for your grammar work. All right, there should be no mixing of reader work and grammar work in the same notebook. So you need to maintain separate books for both of them. Now let's start with a new chapter of this book, the first chapter of this book. And the first chapter of this book is a poem, and the name of the poem is New Beginning, and this poem is written by Helen Steiner Rice. All right, so this poem is about a new beginning. It is about a new beginning, that how you can make a fresh start if you have done any mistakes in your past, or if you are not happy with the things you have done in your past. Then there is no need to worry about it. You can always do a fresh start. You can always do a fresh beginning of things. Now let's start reading the poem first, and then you'll be able to understand it in a better way. How often we wish for another to make a fresh beginning. How often? Often मतलब कितनी बार? How often we wish for another to make a fresh beginning? मतलब हम कितनी बार wish करते हैं कि हमको नई beginning मिल जाए. सपोज आपने एक साल पढ़ाई नहीं करी अच्छे से. आई एम गिविंग यू एन एग्जाम्पल. ऑल राइट, सपोज आपने अपने फोर्थ क्लास में अच्छे से पढ़ाई नहीं करी है, ठीक है. यू डिड नॉट स्टडी वेल बिकॉज ऑफ एनी ऑफ द रीजन. ऑल राइट, बिकॉज यू वर नॉट वेल और एनी ऑफ द रीजन. सो नाउ यू वॉन्ट दैट इन क्लास 5 आई एम गोना स्टडी हार्ड. अब मैं अच्छे से पढ़ाई करूंगा, तो आई एम गोना गिव अ फ्रेश स्टार्ट टू माई स्टडीज. ऑल राइट, so how often we wish for another to make a fresh beginning, a chance to blot out our mistakes and change failure into winnings. और हम ये सोचते हैं कि हमको एक चांस मिल जाए अपनी मिस्टेक्स को रिमूव करने का. ब्लॉट आउट मतलब रिमूव, अपनी मिस्टेक्स को रिमूव करने का एक चांस मिल जाए, और अपनी फेलियर्स को, जहां हम फेल हुए हैं उनको हमें वापस से जीतने का एक चांस मिल जाए. ऐसा कितनी बार होता है. And it does not take a new year to make a brand new start. And you don't have to wait for a new year. कि नया साल शुरू होगा तब हम नई शुरुआत करेंगे. ऐसा नहीं है. It only makes the deep desire to try with all our heart. और हमें नई स्टार्ट करने के लिए, मतलब चीजों को नए सिरे से शुरू करने के लिए, अपनी मिस्टेक्स को ठीक करने के लिए नए साल का वेट करने की जरूरत नहीं है. What we need to do, We only need a deep desire. Deep desire मतलब हमारे अंदर एक इच्छा होनी चाहिए, ठीक है. हमारे अंदर एक इच्छा होनी चाहिए. अगर वो इच्छा हमारे अंदर है, इच्छा शक्ति हमारे अंदर है, if that desire is within us, then we can do anything. To try with all our heart. और हमें पूरे दिल से अपने मेहनत करनी चाहिए उस चीज को सही करने की. To live a little better and to be always forgiving. हमें जो है वो हमेशा better जिंदगी जीनी चाहिए. एंड टू बी ऑलवेज फॉरगिविंग, हमें हमेशा ऐसा होना चाहिए कि हमें ग्रजेस नहीं रखने चाहिए अपने अंदर कि इसने ऐसा किया था तो मैं भी ऐसा करूंगा, या मैं इससे नाराज हूं. हमें हमेशा फॉरगिविंग रहना चाहिए. फॉरगिविंग मतलब हमेशा माफ कर देना चाहिए हर किसी को, ठीक है. फॉर एनी थिंग दे हैव डन टू अस, वी शुड ऑलवेज फॉरगिव अदर्स. उससे क्या होता है, हमको भी बहुत अच्छा लगता है. अगर हम अपने मन में ग्रज रखते हैं, अपने मन में अगर हम सोचते हैं कि इसने ऐसा किया था मेरे साथ, तो हम ही परेशान रहते हैं. सो वी शुड ऑलवेज बी फॉरगिविंग. And to add a little sunshine. And we should add a little sunshine in our life. Sunshine का मतलब यहाँ पे सूरज की रोशनी नहीं है. Sunshine का मतलब यहाँ पे है कि poet sunshine word को use कर रहा है कि एक अलग सी रोशनी हमको मिले, ठीक है. Some new knowledge we'll get. All right. To the world in which we are living. And to add a little sunshine to the world in which we are living. Sunshine का मतलब यहाँ पे happiness है, ठीक है. दैट वी नीड सम होप, होप हैप्पीनेस. ऑल राइट, ये सनशाइन का मतलब है यहाँ पे. टू लिव अ लिटिल बेटर एंड टू बी ऑलवेज फॉरगिविंग एंड टू ऐड अ लिटिल सनशाइन टू द वर्ल्ड इन विच वी आर लिविंग. जिस दुनिया में हम रह रहे हैं, जिस जगह पे हम रह रहे हैं, जो हमारी सराउंडिंग्स हैं, हमारे लोग हैं, ठीक है, उनके जिनके साथ हम रह रहे हैं, वहां पे हमको लिटिल सनशाइन ऐड करनी चाहिए, मतलब हैप्पीनेस ऐड करनी चाहिए, जॉय ऐड करना चाहिए, ठीक है, होप ऐड करनी चाहिए.
सो नेवर गिव अप इन डिस्पेयर. कभी भी डिस्पेयर में नहीं जाना चाहिए. डिस्पेयर का मतलब है होपलेसनेस, मतलब कि हमें निराश नहीं होना चाहिए. वी शुड नेवर बी होपलेस. ठीक है, हमें डिस्पेयर में नहीं जाना चाहिए. एंड थिंक दैट यू आर थ्रू. और हमेशा सोचना चाहिए कि जिस प्रॉब्लम में है हम वहां से इजिली निकल जाएंगे. ये नहीं सोचना चाहिए कि प्रॉब्लम आ गई है तो हम यहाँ से निकल ही नहीं सकते हैं, वी आर सो हम फंस गए हैं यहाँ पे. ऐसा नहीं सोचना चाहिए. हमेशा हमें ये सोचना चाहिए कि वील गो थ्रू इट, हम यहाँ से निकल जाएंगे. एंड देयर इज ऑलवेज अ टुमारो एंड चांस टू स्टार्ट अ न्यू. और हमेशा एक नया कल हमारे पास होता है जहाँ हम नई शुरुआत कर सकते हैं. वी कैन ऑलवेज मेक अ न्यू बिगनिंग. सो हाउ ऑफन वी विश फॉर अनदर टू मेक अ फ्रेश बिगनिंग, a chance to blot out our mistakes and change failure into winnings. And it does not take a new year to make a brand new start. It only makes deep desire to try with all our heart. So, हमें जो है कितनी बार है हम नई बिगनिंग के लिए सोचते हैं कि हमें कोई चीज दोबारा से करने का मौका मिल जाए तो हम उसको सही कर लेंगे. ठीक है, हमारी पुरानी जो मिस्टेक्स है उनको रिमूव करने का मौका मिल जाए हमको. आई फील गेट अ चांस टू रिमूव ऑल आर मिस्टेक्स, देन वील बी बेटर ऑफ. सो उन सबके लिए हमें क्या करना चाहिए? उन सबके लिए हमें किसी नए साल का वेट करने की जरूरत नहीं है कि हम एक दिन ऐसा करेंगे. वी कैन ऑलवेज डू दैट, हम अभी से कर सकते हैं. हमें उसके लिए क्या चाहिए? सिर्फ एक डीप डिजायर चाहिए, एक इच्छा चाहिए कि हमें वो करना है और पूरे दिल से करना है. टू लिव अ लिटिल बेटर एंड टू बी ऑलवेज फॉर गिविंग एंड टू एड अ लिटिल सनशाइन टू द वर्ल्ड इन विच वी आर लिविंग. सो नेवर गिव अप इन डिस्पेयर एंड थिंक दैट यू आर थ्रू, फॉर देयर इज ऑलवेज अ टुमारो एंड चांस टू स्टार्ट अ न्यू. तो हमेशा हमें कुछ अच्छा करने की इच्छा रखनी चाहिए और हमेशा हमें फॉरगिविंग होना चाहिए. दूसरों को माफ करने का हमारे अंदर एक हिम्मत होनी चाहिए कि हम हर किसी को माफ कर सकें. एंड वी शुड ऑलवेज एड अ लिटिल सनशाइन, मींस वी शुड ऑलवेज, जहां भी हम रह रहे हों वहां पे हमको जॉय, हैप्पीनेस, होप जो है वो लेके आनी चाहिए उन लोगों की जिंदगी में. एंड वी शुड नेवर बी होपलेस, हमें कभी होपलेस नहीं होना चाहिए. हमें हमेशा सोचना चाहिए अगर कोई प्रॉब्लम हमारे सामने आई है तो हम उससे इजिली गो थ्रू हो जाएंगे, निकल जाएंगे. एंड देयर इज ऑलवेज अ फ्रेश टुमारो, और हमेशा हम एक नई शुरुआत कर सकते हैं. ऑलराइट, सो दिस स्टोरी, दिस पोएम इज अबाउट अ न्यू बिगनिंग, दैट यू शुड नेवर बी होपलेस एंड यू शुड ऑलवेज लुक फॉरवर्ड टू समथिंग न्यू. एंड अपनी गलतियों से आप सीख के अपनी गलतियों को दोबारा से ठीक कर सकते हैं.